भूषण ज्वेलर्स, अनमोल रिश्तों के लिए। आज चंबा में दोपहर बाद भारी गर्मी के बाद हुई जोरदार बारिश से लोगों ने राहत की सांस ली। लगातार हुई भारी बारिश से पानी सड़कों पे आ पहुंचा, जिससे आने जाने वाले वाहनों को दिक्कत आ रही थी। 3-4 दिन से पड़ रही भारी गर्मी से आज इस बारिश की वजह से राहत मिली है। चंबा से दिव्य दीप की रिपोर्ट। Bye.